ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਜਿੰਨੀ ਦਾਸ ਦੀ ਬੁੱਧੀ ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਆਪ ਨਾਲ ਜਿੰਨੀ ਖੋਜ ਹੈ ਮੈਂ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਲਿਖੇ ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਵਿਚਾਰ। ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਹੈ? ਉਹ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਇਦ ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਅਰਥ ਹੋਰ ਹੋਣ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਅਰਥ ਜੋ ਹਨ ਉਹ ਆਪਾਂ ਜਿੰਨਾ ਸਮਾਂ ਹੈ ਜਲਦੀ ਲਗਭਗ ਇੱਕ ਵਜੇ ਤੱਕ ਸਵਾ ਇੱਕ ਵਜੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਹਾਂ। ਜੋ ਮੈਂ ਆਪ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰਾਂਗਾ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਹਨ, ਸਮਝਣ ਵਿੱਚ ਸਮਾਂ ਲੱਗ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਦਾਸ ਮਦਦ ਕਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹੈ। ਮੈਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਨਹੀਂ ਹਾਂ, ਪਰ ਸਿੱਖ ਦਾ ਇਹ ਫਰਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਦੂਸਰੇ ਸਿੱਖ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰੇ। ਜੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਗਿਆਨ ਵੱਧ ਹੈ ਦਾਸ ਨੂੰ ਦੇ ਦੇਵੇ, ਜੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਘੱਟ ਹੈ ਉਹ ਲੈ ਲਵੇ, ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਸਿਰੇ ਚੜੇਗਾ। ਹੁਣ ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਲਗਭਗ ਇਹਨਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਿਖਿਆ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਮੁਕਤਾ ਹੈ, ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਔਂਕੜ ਨਾਲ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਸਿਹਾਰੀ ਨਾਲ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਰਾਮਾ। ਆਪਾਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹਨਾਂ ਚਾਰਾਂ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਹੋਰ ਸ਼ਬਦ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਹੈ ਉਹ ਰਾਮ ਤੋਂ ਹੀ ਅੱਗੇ ਐਡਜੈਕਟਿਵ ਲੱਗ ਕੇ ਬਣਦੇ ਹਨ, ਰਾਮ ਅਈਆ, ਰਾਮ ਮਹਿ, ਰਾਮ ਕਲੀ, ਰਾਮ ਚੰਦ। ਸੋ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਇਹ ਵਿਲੱਖਣਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਜੇ ਨਾਉਨ ਹੋਵੇ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਨਾਮ, ਉਹਦੀਆਂ ਤਿੰਨ ਫੋਰਮਸ ਸਾਨੂੰ ਮਿਲਦੀਆਂ ਹਨ। ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਮੁਕਤਾਂਤ, ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਔਂਕੜ ਅੰਤ, ਤੇ ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਸਿਹਾਰੀ ਅੰਤ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਜੋ ਹੈ ਉਹਦੀਆਂ ਤਿੰਨ ਫੋਰਮਸ ਮਿਲਣਗੀਆਂ, ਰੱਬ ਸ਼ਬਦ ਦੀਆਂ ਮਿਲਣਗੀਆਂ, ਈਵਨ ਰਾਮਚੰਦ ਸ਼ਬਦ ਦੇਖ ਲਵੋ, ਰਾਮਚੰਦ ਮੁਕਤਾ ਵੀ ਹੈ, ਰਾਮਚੰਦ ਸਿਹਾਰੀ ਨਾਲ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਰਾਮਚੰਦ ਔਂਕੜ ਨਾਲ ਵੀ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹ ਦੇਖੀਏ ਕਿ ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਇਕੱਲਾ ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਔਰ ਰਾਮਾ ਸ਼ਬਦ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰ ਆਇਆ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਹੋਂਦ ਹੈ, ਲਗਭਗ 1758 ਵਾਰ, ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਔਂਕੜ ਨਾਲ 253 ਵਾਰ, ਤੇ ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਸਿਆਰੀ ਨਾਲ 7 ਵਾਰ, ਤੇ ਰਾਮਾ ਸ਼ਬਦ ਜੋ ਹੈ ਕੰਨਾਂ ਲਾ ਕੇ 28 ਵਾਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਜੋ ਰਾਮ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਇਸ ਦੀਆਂ ਇਹ ਫੋਰਮਸ ਹਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਾਵਿ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਕਾਵਿ ਰੂਪ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਅਰਥ ਕਰਨੇ ਹਨ ਉਹਦਾ ਟੈਕਸਟ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ, ਕੁਛ ਰੂਲਸ ਹਨ, ਉਹ ਰੂਲਸ ਗੁਰਬਾਣੀ ਗ੍ਰੈਮਰ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਉਸ ਰੂਲਸ ਦੀ ਸੋਝੀ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਟੈਕਸਟ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਉਸਦਾ, ਕੀ ਉਹਦੇ ਅਰਥ ਕੀ ਬਣਨਗੇ। ਕਾਵਿ ਦਾ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਟ ਕਰਨਾ ਇੱਕ ਇੰਪੋਸੀਬਲ ਟਾਸਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਕਾਵਿ ਚੋਂ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਟੈਕਸਟ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਰੂਲਸ ਫੋਲੋ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਆਸਾਨੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਗੱਲ ਕਿਆ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਦੀ ਹੈ, ਗੱਲ ਕਿਆ ਪਾਸਟ ਦੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਆਪਾਂ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਪਾਦੀਆਂ, ਉਹ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਥੱਲੇ ਸਿਰਲੇਖ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ ਪੜ੍ਹੋ ਕਿ ਉਹ ਕੁਛ ਕਾਦੀਆਂ ਨੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਦੇ ਏਰੀਏ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਉਸ ਪੰਕਤੀ ਦਾ ਮਿਸਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਸਿੱਖ ਸਾਨੂੰ ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਉਣ, ਪਰ ਉਹ ਪਾਇਓ ਸ਼ਬਦ ਪਾਸਟ ਟੈਂਸ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਇਸਦਾ ਮਤਲਬ ਜੋ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਨ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਮਝ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਹੈ, ਪਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਗ੍ਰੈਮਰ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਉਹ ਵਰਡ ਠੀਕ ਨਹੀਂ। ਪਾਇਓ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਪਾਸਟ ਵਿੱਚ, ਕਾਦੀ ਜੋ ਹੈ ਦੱਦਾ ਸ਼ਬਦ ਸਾਡੇ ਦੱਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਕਾਜ਼ੀ ਨੂੰ ਕਾਦੀਆਂ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਕਾਗਜ਼ ਨੂੰ ਕਾਗਜ਼ ਵੀ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਤੇ ਜੋ ਕਾਜ਼ੀ ਲੋਕ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਕੇ, ਗੱਲ ਇਹ ਸੀ। ਪਰ ਕਿਉਂਕਿ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੀ ਘਾਟ, ਗ੍ਰੈਮਰ ਦੀ ਘਾਟ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚੋਂ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਖਰੇੜਿਓ। ਕੋਈ ਸਮਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਨਾ ਆਵੇ ਜਦਕਿ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਆਦਤ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਫਿਊਚਰ ਸਿਕਿਓਰ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੁਰ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਦੀਆਂ ਵੀ ਤਿੰਨ ਫੋਰਮਸ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣਗੀਆਂ। ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਪੰਕਤੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਛੁਪਿਆ ਹੈ। ਗੁਰ ਗਿਆਨ, ਗੁਰੂ ਪ੍ਰਭ ਕੇਰਾ, ਜਿਹੜਾ ਗੁਰ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਗਿਆਨ ਦੇਣਾ ਹੈ ਜਾਂ ਗੁਰ ਨੇ ਜੋ ਗਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹ ਗਿਆਨ ਹੈ ਕਿਹਦਾ? ਮੈਂ ਲਾਲ ਕੀਤਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ, ਗਿਆਨ ਗੁਰੂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਹੈ,
देन वाला कौन है? गुर है। यह साड़ी लैंग्वेज है, असी इस बंदिश विच रह के ही अर्थ कर सकते हैं। गुरु नानक साहब जदों बोलते हैं वो आपां कहने बाणी आई है, बाणी भेजण वाला कौन है? वो आपे कहने हो आपो बोलना जान। इहदा मतलब बाणी गुरु नानक की नहीं है, गुरु नानक के मुखारविंद चों साडे तक आ रही है, भगतां तों भी साडे तक आई है। ज्ञान किहदा है? ज्ञान गुरु का है। ये बहुत ग्रामेटिकल नुक्ता है, प्रोफेसर साहिब सिंह जी ने जो अर्थ किए हैं इस गल नूं खोलिया नहीं है, दास साहब नूं खोल के दस रहा। गुर शब्द 300 आप पढ़ सकते हो, गुर दे नाल रिलेटिड शब्द सतगुर है, दोनों मुक्ते हैं। गुर सिहारी वाला है, गुर सतगुर शब्द भी सिहारी वाल नाल आंदा। हुण इस शब्द ने सानू काफी ज्यादा जो अंडरस्टैंडिंग च नुकसान यह किया है कि जदों पंडित तारा सिंह नरोत्तम ने शब्द पढ़िया उन्होंने इसके पर हिंदी की ग्रैमर लाती, हिंदी वाले शब्द नू गुरु कहते हैं। जेड़े हिंदी मेरे वीर पढ़े हैं वह गुरु जदों लिखते हैं वह औंकड़ नाले लिखते हैं, वह औंकड़ की मात्रा बुलाते हैं। उन्होंने की किया कि आ जिहड़ा औंकड़ वाला जिहड़ा मैं रेड किया है या सतगुर शब्द है इहदा प्रोनाउंसिएशन की करता गुरु की जगह गुरु, जबकि साडे कोल ग्रामेटिकल फॉर्म है, मेन शब्द साडा उपर पिया है, उपर वाले नूं गुर पढ़नगे हमेशा। वो पर जब औंकड़ लग गई है थले लग जिहड़ा कि साडे वास्ते सिंगुलर है, उन्होंने इन उचारना शुरू करता, उन्होंने गुरु कहना शुरू करता। वह फिर एक बार जब गल थोनू पता चल जाती है उन्होंने फिर सुधारना कोई समा ही आता है। सोक्रेटिस सेड ऑल ग्रीक्स आर लायर्स, उसका किसी ने 200 साल बाद सोचा भी सोक्रेटिस वाज अ ग्रीक हिमसेल्फ, क्या उसकी स्टेटमेंट से भरोसा कर सकते हैं? यह सिर्फ है कि किसी मौके पर किसी ने सोचा है। सो आ जी प्रॉब्लम सानू आ रही है, असं गुर शब्द को गुरु उच्चारण किवें कर लग गए, इतों मैं लभ्या है। मेरी किसी हिंदी वाले नाल डिस्कशन हुई सी, उन्हें शब्द वरत्या सी जय श्री गुरुदेव। मैं उन्हें पूछा भी जय श्री गुरुदेव तुसी क्यों बोलते हो, लिखते किवें हो? उन्हें इस तरह लिखा सी, इहदा मतलब मैं उत्थों समझ आ गई कि यह सिर्फ बोली है, असी भाषा विच रहना है, बोली विच नहीं जाना। बोली विच माझे च कुछ होर कहने किसी चीज नूं, दुआबे विच होर कहंदे ने, मालवे वाले प्रोनाउंसिएशन का फर्क है, पर भाषा साडी इक ही है। शब्द लिखिया उस तरीके नाल जाएगा, असी भाषा विच रहना है, बोली विच असी फस जांदे हां। गुरबाणी भाषा है, इसनों असी समझण की कोशिश करिए। इस तरह गुरु शब्द देखो आप, गुरु शब्द सिर्फ 302 बार आंदा है, उधर सतगुरु शब्द 145 बार आंदा है। इहदे कंपैरिजन च गुरु शब्द जो है वह तो ऑलमोस्ट इस तो 15 गुणा ज्यादा वरत्या गया है गुरबाणी विच। कुछ यह भी सेध दिंदा है सानू कि जिन्ना साडे मन नूं ज्ञान मिलना है वह गुरु तो मिलना है, देण वाला गुरु है, गुरु ने ज्ञान देता है। हुण असी गुरु दे नाल इंटरैक्शन करनी है, पहला स्टैप है कुछ सिखी दा। मैं भाषा की गल कर रहा हाँ, मैं बोली की गल नहीं कर रहा, क्योंकि जे असी बोली और भाषा नूं रलावांगे फिर गुरबाणी के अर्थ नहीं हो सकते। असी गुर मन गुर मिल, ये पहली स्टेज है सिखी दी। मन ने किनू मिलना है जी? गुरु नूं मिलना। फिर जिहड़ा गुर है वह आपे गुरु नूं मिल जाएगा जाके। ये सिखी की विलक्षणता है, इस गल ते असीं थोड़ी स्ट्रैस देवांगे। मैं तां ही वर्ड इत्थे लिख रहे हैं, वेद व्याकरण अनुसार गुरु अते सतगुरु शब्द बहुवचन दे। मैं कंक्लूजन क्यों लिया है, क्योंकि संसार गुरबाणी विच पहला पॉसिबल नहीं सी। मैं गुरु शब्द 302 बार आया है, 302 बार पढ़ लिया और देखिया की है कि नानक पद नाल गुरु शब्द सीधा नहीं जुड़ता कि भी। इसका मतलब गल च कोई भेद है, आप खोज करो, जे दास की खोज गलत है तो आप दस दो। इस तरह ही गुरबाणी क्योंकि काव्य रूप है,
राम शब्द है दो शब्द का, एक असि होर राम के कंपेरिजन च शब्द वरतते हैं गोपाल, यह है राम का सूचक, पर किन्ने शब्द हैं तीन। इस तरह ही थोनू दामोदर मिल जाएगा, उस किन्ने ने पांच, क्योंकि अलग अलग जदों उन्होंने नाप तोल सही रखना है पंक्ति का, कितने दो वाला कितने तीन वाला कितने चार वाला वरतना है। ठीक है जी, ये बंदिश हैगी लिखाई की, इस बंदिश में रह गए गुरु साहब ने सारी गुरबाणी उचारी है, और कितने भी यह नेम कुटता नहीं है, छापे की गलती हो सकती है, साड़ी अणगहली हो सकती है, जलों छापे दीड़ा बनिया हैं जो छापे बनाने वाले सी शायद उस समय किसी ना बड़ा ईजी है, इनिया मात्रावान तुम कितने नहीं देखोगे मेरे मन जपते सिहारी गुर गोपाल प्रभते, फिर औंकड़ है पंजाबी भाषा च आप औंकड़ ला के सिहारी ला के नहीं शब्दों लिखते, तो सुभाविक है कि जो लोग इस गल तो जान नहीं कुछ छुट जाएगियां, उन्होंने प्रूफ रीड करने वास्ते भी चाहिए है अच्छा बंदा। कुछ गल इस तरह हुई कि जो हथ लिखत लिखी गई, लिखण वाले लिखारिया की सिर्फ दिखाई देखी गई, उन्होंने विविधता नहीं देखी गई, जो कोई भी तो हथ लिखते बीड खरीदना चाहेगा उन्होंने लिखाई अच्छी चाहिए है। असी लिखाई अच्छी वाले विद्वान ले हो सकता उन्होंने गुरमति इन सोच नहीं सी, एक अद्धा परसेंट जो गलती है वो एक्सैप्टेबल है, उन्हों एस जी पी सी उदास हमेशा कहता रहना है पैनल बनाओ हरेक संस्था तो बंदा लो जिथे कितने लगती है आप सुधार सकते। हुण प्रभ इस तरह ही गोबिंद शब्द, हुण देखो टिप्पी नाल गोबिंद शब्द आता बिना टिप्पी तो भी आता, इस तरह ही गोबिंद शब्द औंकड़ नवाल भी बिना टिप्पी तो आता है, तो मुक्ता भी आता है। हुण इसका मतलब यह है कि पढ़ना तो दोनों गोबिंद ही पवेगा ना, यह रूल जो है यह सानू अकाल तख्त साहब नू सानू क्लीयर करके देना चाहिए है कि जे कि टिप्पी नहीं है कि वह असी शब्द में पढ़ना है, ये सानू पता करके देन। यह गल मैं आपके सामने तान ले आ रहा हाँ कि हरेक का फर्ज बनता है सिख होने के नाते कि असी कुछ ना कुछ गुरबाणी जो लभदा है एक दूए को समझ पाइए। असी यह नहीं कह रहे, मैं निरादरी नहीं कर रहा, यह इस तरह लिखा गया है, साढ़े को बहुत बुरे हालात रहे हैं, सानू खुशी है कि साढ़े को दसम ग्रंथ साहब गुरु ग्रंथ साहब इस फॉर्म च आ गए हैं, जो हालात साढ़े पर माड़े बने से यह सानू परमेश्वर का शुक्र करना चाहिए। जे कोई हूं तक थोड़ी बहुत है कोई सानू ये नहीं कि भाषा विज्ञानी जे भाषा जानते हैं असं उन्होंने पैदा करिए। इस तरह प्रभु शब्द सब तो ज्यादा जो शब्द वरत्या जाता गुरबाणी चो है हरी, असी वैसे हर पढ़ते हैं पंजाबी वाले, ये 92,988 बार आता है, जो किसी शब्द न सिहारी लगती है ना जी, उस शब्द का मूल रूप स्त्रीलिंग हो जाता है, यदा मतलब गुरबाणी जब हरी की गल करती है हर की गल करती है उसनों व्याकरणी नुक्ते असी फेमिनिटी देखना है, वह जोत की गल हो रही है, जबकि लिंग भेद नहीं है जोत में, यह भी एक लिखाई की बंदिश है। असी इस दायरे में रहना है, इस दायरे में अर्थ किए गए हैं, इस दायरे में गुरबाणी लिखी गई है, यह असी बुझनी है गल। तो वेद व्याकरण अनुसार प्रभु शब्द जो है वह भी बहुत चंगा सूचक है, यह शायद गल बहुत कुछ सज्जनों को समझ आ जाए कुछ ना आए रात नाल बाद डिस्कस कर सकते हो। हुण साडे कोल राम शब्द कित्थों आया है, गुरबाणी ही गुरबाणी नूं अर्था सकती है, राम जपो जी ऐसे ऐसे ध्रुव प्रहलाद जप्यो हर जैसे, ध्रुव प्रहलाद की जे आप आम किसी नाल गल करते हाँ बाहरली दुनिया च भी वह कह रहे हैं सतयुग में हो सब, जबकि राम का जन्म त्रेती का मनिया जाता है, तो वह कि ध्रुव प्रहलाद में जपया है, ध्रुव प्रहलाद ने राम शब्द किमें जप लिया जबकि राम का जन्म नहीं सी होया। सो असी इस गल नूं भी गुरमुखो ही पुजना है, इहदा मतलब साडा राम अलग है, साडा राम
दशरथ का बेटा नहीं है, क्योंकि ये राम सतयुग विच भी है। ये सिर्फ आप जी नूं इंडिकेशन दिती है कि राम शब्द गुरबाणी विच कित्थों आया है। ये शब्द भगत कबीर जी का है, इहदा मतलब भगत कबीर जी कुछ होर भी दसना चाहते हैं कि राम शब्द गुरमत का शब्द है। गुरमत ना भगत कबीर तो शुरू हुई है, ना गुरु नानक साहब तो शुरू हुई है, ये चलती आ रही है, पिछों ही गुरमत चलती आ रही है। यह है कि हुण ये गुरमुखी भाषा विच साडे कोल आ गई है। सानू इस गल का धन्यवाद करना चाहिए है, बहुत शुक्र मनाना चाहिए कि यह उत्तम ज्ञान साडे कोल हुण अपनी भाषा विच आया हो। हुण राम जपना किसने है? जी ने जपना है। इहदा मतलब राम अलग है, जी अलग है, दो चीजें हो गई जी। ठीक है, मैं बोल रहा हूं जी, नोट दियो जी। है राम जपना किसने है? जी ने जपना है। जपना जपियो हरि जैसे, जिवें वक्त ना पायो कादियां, पास्ट टेंस दी गल हो रही है, यह पास्ट टेंस गल कह रहे हैं कि किसे ने जपया सी और गारंटी है कि वह जप के तरे सन। और दास की खोज जिनी मैनू बुद्धि है कि जिहड़ा शब्द जपियो इत्थे आया है, यह जपियो भी साडा जप बन गया है, क्योंकि यह पिछों सानू गारंटी आ रही है कि जिन्हें जपया है वह मुक्त हो चुकया है, असी भी जपना है। हुण जपण दे अर्थ असी गुरबाणी चो लभणे हन, जप दे अर्थ असी गुरबाणी चो नहीं लभे, असी शायद रैपीटिशन नूं जप कहण लग गए हाँ। वह साडे कोश की गलती है, वह सुधारी जा सकती है। ज्यों ज्यों साडा ज्ञान वधेगा साडे अर्थ बदलेंगे। राम चेतन है, यह गल दास ने की है। एक चौथे पातशाह का यह पहला रहराज साहब जदों पढ़िया जाता सी, हुण थोड़ा जो रहत मर्यादा विच यह शब्द नहीं है, यह शब्द की बहुत इंपॉर्टेंस है सानू। हर युग युग भगत, हरेक युग दे विच हरी ही भगत बनिया सच। हर नूं मैं येलो किया है, जिहड़ी जोत है उहदे चो भगत उपाया हुंदा प्रगट करना, अपनी जोत चो ही भगत प्रगट हुंदा। तो भगत की है फिर? भगत तो ज्ञान होया ना, भगत कोई शरीर नहीं है। जदों तुहाडे अंदर ज्ञान प्रगट हुंदा है परमेश्वर की कृपा नाल, तुसी भगत बनते हो। नानक भगता, जबकि असी हमेशा ही अपने महल्लिया नूं गुरु कहने हैं, पर नानक साहब की कह रहे हैं? नानक भगता। कुछ इंडिकेशन है इस पंक्ति च, नानक भी विकास विच हैं, उस तो पहला जिन्हें भगत हुए सन वह भी हैं, जे होंगे वह भी होंगे। इत्थे जे भगत का जिहड़ा अर्थ ज्ञान है, ज्ञान एक वचन होंदा है जां ज्ञान एक होंदा है जां बहुत सारे ज्ञान होंदे हैं? क्योंकि भगत वर्ड प्लूरल है, एक भगत नहीं उपाय, बहुत भगत उपाय हैं, सारे उपाय हरी नहीं हैं। हरी दे विच की होया है? ज्ञान का चानना पूरा हो गया है। भगत दे रूप च अर्थ लवांगे जां ज्ञान दे रूप दे विच लवांगे? मैं सिर्फ भगत नूं ज्ञान तां कहा है कि शरीर नूं भगत नहीं असी कहना, क्योंकि हरी वर्ड निराकारी शब्द है। जहां ज्ञान तै धर्म है सिक्खी का नेम, जे असी भगत नूं कहने हां असी नानक नाल गुर शब्द लांदे हां, वह भी भगत का ही सूचक है। ज्ञान उपाया, ठीक है जी। पैज रखता है राम राजे, राम राजे परमेश्वर है, हरनाकश दुष्ट है मारिया। हुण हरनाकश की है? गुरु प्यारी साध संगत जी, एक जरूरी बेनती आई है कि IQI 322 सिल्वर कार यह मूव करनी है, यह कोई जरूरी काम है जिदे करके किसी की कार लगी हुई है, कृपा करके इस कार नूं थोड़ा जिहा साइड ते करन की कोशिश करो जी। IQI 322 सिल्वर कार है जी, जिदी भी है वह कृपा करके मूव करन की कोशिश करन जी, यह बेनती प्रवान करो जी, धन्यवाद। हुण मैं विकीपीडिया चो एक लाइन लई है, विकीपीडिया चो बड़ी सिंपल इन्फॉर्मेशन है कि प्रहलाद गल सिर्फ सी कि पास्ट टेंस की गल है। वह भी कहते हैं कि प्रहलाद एक सेंटली बॉय सी, पुराणा विच कथा लिखी है,
उन्हें विष्णु की भगती की है। इहदा मतलब हरि शब्द जो असीं वरतदे हाँ साडे लई निराकारी है, वह हरि शब्द नूं विष्णु नाल जोड़दे हां। ठीक है जी, साडा हर निरंकार है, निराकारी रूप विच है, उहनां दा हर बहुता फर्क नहीं है गल विच जे टैक्स ते जावांगे। ठीक है जी, हिरणाकश कौन है? हिरन तो यह वर्ड बनिया हिरणाकश। हिरन ने अपने उपर एक भरम का खल चाढ़ी होंगी है, जो उसकी भरम की खल लह जाती है तो पिछों प्रहलाद आप उत्पन्न हो जाता। गल पास टेंस की करन का मेरा इरादा सी। यह गुरबाणी की पंक्ति है, पांच बरख को नाथ मुबारक। यह पास टेंस की गल चल रही है, विकीपीडिया चो आ इन्फॉर्मेशन मिली है कि उस रुचि ने उन्हू बच्चे पढ़ के उठाता सी। गल ब्रह्म ज्ञान की है, जो इस स्टोरी च आ जाती है इसका पक्ष बदल जाता। ध्रुव की जो असं गल करते हैं, ध्रुव असी उन्हू ब्रह्म ज्ञान नहीं देखते, इस गल का सिर्फ असं ख्याल रखना, क्योंकि हर नाल जुड़ता है ध्रुव का नाम। हुण देखो जी, जो आप जपजी साहब पढ़ते हाँ, जपजी साहब राम शब्द आता दो बारी, तिथ है जोध महाबल सूर, तिन मह राम रहा भरपूर। राम भरपूर हो गया है, राम विच पूर्णता आ गई है। इसका मतलब इस तो पहला राम पूर्ण नहीं सी। प्रोफेसर साहिब सिंह जी ने राम दे अर्थ अकालपुरख किए ने, वह दास ने इतने आप जी दसन की कोशिश की है। दूसरी जगह ना वह मरें ना ठागे जाने, जिनके राम वसै मन माहे। मन के सेंटर विच राम ने वसना है। हुण मन के सेंटर विच की वसया होया है? हुण की वसया होया है मन के सेंटर विच? काम क्रोध लोभ मोह अहंकार, एक लख भूत सवा लख नाती। पूरी फैमिली एक लख 25,000 की हो जाती है, इन्हों मल्टीप्लाई कर लो, संख्या वाले ने किया सानू इंडिकेशन है। फिर की होएगा? उस तो बाद इहदा मरन खत्म हो जाता है जोत का, जदों जिनके राम वसै मन माही। राम का स्थान कित्थे है? फिर मन दे सेंटर विच। जिवें सूरज है, सूरज धुप का की है? सेंटर है, ता ही प्रकाश आ रहा। जो उत्थे सूरज ना होएगा तो आपां नूं लाइट आ जाएगी। सो राम शब्द की वरतों की है, होर किसी शब्द भी नहीं, ना इतने वाहेगुरु शब्द लिखा है। और जे आप जी पढ़ो हर प्रभ गोविंद गोपाल, सब तो वध शब्द आउंदे राम वास्ते, इन्हां दी भी वरतों नहीं हो सकी। ये गुरु साहब जानते हैं, आपां सिर्फ खोजी है कि यह शब्द उहदे सिनोनिम्स हन। सिर्फ राम शब्द दो बार आया है। राम शब्द की महानता जपजी साहब विच क्यों दर्शाई जा रही है? इस तरह लगता है कि पिछों कनैक्शन जोड़िया जा रहा है, पिछों कनैक्शन जुड़ रहा है साडा। क्योंकि राम, मैं यही बार बार कहने, राम शब्द साढ़े को पहला तो चले आ रहा है, उसके अर्थ आप हम कर लें हूँ। इतने आप भगत नामदेव जी शब्द है, कहा करो जाति कह करो पाती, राम को नाम जपो दिन राती। हुण राम शब्द नाल को नाम लग गया है, इसका मतलब राम और राम को नाम दो डिफरेंट चीजा होणगीआं। जे सेम होंदियां तां राम नाम, उन्होंने खासकर को नाम लिखिया ताकि असी सोचिए कि राम तो इलावा राम को नाम भी हुंदा कुछ। हुण मेरा नाम की है, मेरा नेम की है? पहला मैं यह गल कह, मेरा नेम गुरजीत सिंह है। जे आपां उहदा लिटरली मीनिंग लईए कि गुर दे थ्रू मन नूं जितना है, पर मैं तां अपने मन मूहरे हारिया होया अजे तक। ते गुरमत असार तो मेरा नाम गुरहार सिंह है, नाम मेरा गुरहार सिंह है, पर मेरा नेम की है? गुरजीत सिंह। जिस दिन मैं अपने मन नूं हराता इस ज्ञान नाल, उस दिन मेरा नाम नाम की हो जाएगा? उस दिन नाम और नेम ही खो जाएंगे। जिहड़ा नेम है वह असी दिता है गुणा करके, परमेश्वर जिहड़े असी भगतां ने परमेश्वर दे मूल दे नाम दिते हैं, क्योंकि वह पूर्ण है।
ਅਸੀਂ ਪੂਰੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਨੇਮ ਔਰ ਨਾਮ ਦੀ ਆਪ ਨੂੰ ਬੇਸਿਕ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਨੇਮ ਔਰ ਨਾਮ ਚ ਕੀ ਫਰਕ ਹੈ। ਰਾਮ ਕੋ ਨਾਮ ਮਤਲਬ ਹੈ ਰਾਮ ਦੇ ਗੁਣ, ਰਾਮ ਦਾ ਗਿਆਨ, ਰਾਮ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਸੀ, ਹੁਣ ਰਾਮ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ, ਵਾਪਸ ਕਿਵੇਂ ਜਾਏਗਾ, ਇਹ ਰਾਮ ਕੋ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਕਵਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸਾਡੇ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਨਾਮ ਕਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਗਿਆਨ ਹੋਇਆ। ਰਾਮ ਕੋ ਨਾਮ ਜਪੋ ਦਿਨ ਰਾਤੀ, ਕੀ ਰਾਮ ਰਾਮ ਕਹਿਣ ਨਾਲ ਗੱਲ ਬਣ ਜਾਏਗੀ ਕਿ ਰਾਮ ਦੇ ਗੁਣ ਧਾਰਨ ਨਾਲ ਗੱਲ ਬਣੇਗੀ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸ਼ਬਦ ਪੜਿਆ ਸੀ ਏਕਾ ਨਿਰਭਉ, ਜਦੋਂ ਏਕਾ ਹੋ ਗਿਆ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ, ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਦਵੈਤ ਚੋਂ ਜਦ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਹੋ ਗਏ, ਨਿਰਭਉ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉੱਥੇ ਜੀਵ, ਉੱਦਣ ਨਿਰਭਉ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਏਕੇ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਨਿਰਭਉ ਜੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਕੀ ਸੁਣਦਾ, ਬਿਨਾਂ ਕੰਨਾਂ ਤੋਂ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣਦਾ ਤੁਰਕੀ ਬਾਣੀ ਦਾ, ਪਰ ਉਹ ਏਕੇ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ। ਰਾਮ ਕੋ ਨਾਮ ਏਕਾ ਕਰਾਉਂਦਾ, ਮਨ ਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਤੇਰੀ ਚ ਕਮੀਆਂ, ਇਹ ਤੂੰ ਛੱਡਣਾ, ਆਹ ਤੂੰ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰਦਾ, ਇਹ ਰਾਮ ਕੋ ਨਾਮ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਸਾਹਿਬ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਕੁਛ ਅਰਥ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਉੱਚੀ ਦੀ ਵੀ ਜਾਤ ਗੁਰੂ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਦਿਨ ਰਾਤ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਨਾਮ ਸਿਮਰਦਾ ਹਾਂ। ਗੱਲ ਕੋਈ ਖੁੱਲ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਕਿ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਕੁਛ ਕਲੀਅਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ। ਹੁਣ ਰਾਮ ਕੋ ਨਾਮ ਲਿਖਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਾ ਨਾਮ, ਜਪੋ ਦਾ ਅਰਥ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਸਿਮਰਦਾ ਹੈ, ਜਿੰਨੀ ਕਿ ਦਾਸ ਨੂੰ ਸੋਝੀ ਹੈ ਰਾਮ ਕੋ ਨਾਮ ਜਪੋ ਦਾ ਮਤਲਬ ਬਣੇਗਾ ਨਿਰਾਕਾਰੀ ਰਾਮ ਦਾ ਗਿਆਨ ਬਚਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਮ ਨਿਰਾਕਾਰੀ ਹੈ। ਕੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਗਿਆਨ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਉਹਦਾ ਹੀ ਤਾਂ ਗਿਆਨ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ। ਹੁਣ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਜੀ ਨੇ ਰਾਮ ਨਾਮ ਦੀ ਡੈਫੀਨੇਸ਼ਨ ਸਾਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ, ਨਿਜ ਪਦ ਉੱਪਰ ਲਾਗੋ ਧਿਆਨ। ਰਾਜਾ ਕਬੀਰ ਹੁਣ ਰਾਜਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਅਬ ਤੋ ਜਾਏ ਚੜੇ ਸਿੰਘਾਸਨ ਮਿਲੇ ਹੈ ਸਾਰੰਗ, ਰਾਮ ਕਬੀਰਾ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਸਿੰਘਾਸਨ ਵਰਡ ਹੈ ਇਹ ਤੋਂ ਸਿੰਘ ਸ਼ਬਦ ਬਣਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਹੁਕਮ ਨੂੰ ਬੁੱਝ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਿੰਘਾਸਨ ਤੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦਾ ਜਾ ਕੇ। ਨਰਪਤ ਏਕ ਸਿੰਘਾਸਨ, ਅਸੀਂ ਸਭ ਰਾਜੇ ਹੈ, ਸਿੰਘਾਸਨ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸੀਗਾ, ਸਾਡਾ ਸਿੰਘਾਸਨ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਮਾਇਆ ਨਾਲ ਸਾਂਝ ਪਾਈ ਹੈ। ਰਾਮ ਕੋ ਨਾਮ ਜਪੋ ਦੁਬਾਰਾ ਤੁਸੀਂ ਅਬ ਤੋਂ ਜਾਏ ਚੜੇ ਸਿੰਘ ਬਣ ਜਾਣਗੇ। ਦਸਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਨਾਲ ਸਿੰਘ ਲਾਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਸਿੰਘਾਸਨ ਤੇ ਚੜੇ ਹੋਏ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਲਾਉਣ ਨੂੰ ਇਹ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰੇਰਣਾ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਕਿ ਅਬ ਤੋਂ ਜਾਏ ਚੜੇ ਸਿੰਘਾਸਨ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਸਿੰਘਾਸਨ ਤੇ ਚੜ੍ਹਨਾ ਹੈ। ਸਿੰਘਾਸਨ ਕਿੱਥੇ ਹੈ, ਜਿੱਥੋਂ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ, ਨਿੱਜ ਘਰ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਨਿੱਜ ਪਦ ਹੈ ਇੱਥੇ ਸਿੰਘਾਸਨ, ਸਰ ਨਿੱਜ ਘਰ ਵਿੱਚ ਸਾਡਾ ਸਿੰਘਾਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਰਥ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੀਤੇ ਹਨ, ਹੇ ਜੋਗੀ ਮੇਰੀ ਸੁਰਤ ਉਸ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਚਰਨ ਵਿੱਚ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਅਸਲੀ ਘਰ ਹੈ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਰੂਪ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਨਾਮ, ਇੱਥੇ ਰਾਮ ਨੂੰ ਰਾਮ ਨਾਮ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਨਾਮ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਜਪੋ ਉਹ ਸਿਮਰਤਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਜਦਕਿ ਰਾਮ ਨਾਮ ਨੂੰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨ ਅੱਖਰ ਨਾਲ ਜੋੜੋ, ਰਾਮ ਬ੍ਰਹਮ ਹੈ ਨਾਮ ਗਿਆਨ, ਅਰਥ ਬੜੇ ਸਪਸ਼ਟ ਹੋ ਗਿਆ। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹਨੂੰ ਮੈਂ ਰਾਮ ਨਾਮ ਕਹਿਣਾ ਹੋ ਕੀ ਹੈ, ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪ ਸ਼ਲੋਕ ਲਿਖਿਆ, ਜਹਾਂ ਗਿਆਨ ਤਾਂ ਹੈ ਧਰਮ ਹੈ, ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮੈਂ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ, ਇਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਰਾਮ ਨਾਮ ਦਾ ਆਪਾਂ ਫਟਾਫਟ ਲਈਏ, ਰਿਗ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਪ੍ਰਭੂ ਰਾਮ ਨਾਮ ਦੇਵਾ ਮਹਿਸੂਸ, ਦੇਵਾ ਸ਼ਬਦ ਬੜਾ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ ਕਿ ਦੇਵਾ ਵਿੱਚ ਰਾਮ ਨਾਮ ਚਾਨਣਾ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਦੇਵਾ ਵਿੱਚ ਕਮੀ ਸੀ ਗਿਆਨ ਦੀ, ਰਾਮ ਨਾਮ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੈ ਦੇਵਾ ਵਿੱਚ, ਸਮਝੋ 100 ਵਾਟ ਦਾ ਬਲਬ ਸੀ ਆਪਾਂ ਓਰੀਜਨਲੀ, ਫਿਊਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਮਤਲਬ ਕੱਟ ਕੇ ਅਸੀਂ 250-50 ਦੇ ਹੋ ਗਏ, ਹੁਣ ਜੇ ਅਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਜੁੜਾਂਗੇ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, 100 ਹੋਏਗਾ। ਉਹ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸੀਤਾ ਆਉਂਦਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਸੀਤਾ ਵਰਡ ਦੇ 2 ਮੀਨਿੰਗ ਹੈ, ਸੀਤਾ ਅਸੀਂ ਰਾਮ ਦੀ ਇਸਤਰੀ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਸੀਤਾ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸੀਣਾ ਵੀ ਹੈ, ਉਹ ਦੋਹੇ ਅਰਥਾਂ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦਾ ਸ਼ਬਦ। ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸੀਤਾ ਹੋਇਆ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੇ, ਉਹ ਬੁੱਧੀ ਹੈ, ਸੀਤਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਸੀਤਾ, ਕੀ ਕੋਈ ਸੂਈ ਹੈ, ਸੋਨੇ ਕੀ ਰੂਸੂਈ, ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਉਹ, ਕਿਸੇ ਦਰਜੀ ਕੋਲ ਹੈ, ਨਾਮੇ ਕਾ ਚਿੱਤ, ਲੋਕ ਸੋਚਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਸੁਣਦੇ, ਨਾਮ ਦੇ ਉਦਾਹਰਨ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਹੋਇਆ, ਨਾਮੇ ਕਾ ਚਿੱਤ ਹਰਸਿਓ ਲਾਗਾ, ਨਾਮਾ ਏਕ ਹੈ,
यही राम नाम ने सूर का मतलब है चानना करना थोड़े अंदर प्रकाश करना बस यह मतलब राम नाम फिर इतने ज्ञान के सिर च आ रहा है जबकि यह अर्थ भाई साहब सिंह ने किए हैं श्री राम जी का नाम लिया ही कोई गल खुलती नहीं है राम नाम का मतलब है ब्रह्म ज्ञान लिया है ठीक है जी ये सारिया मैं तां लिया रहा कि सानू इतने इतने उन्नताइया असं मिलके बैठ के इस गुरु करिए एक होर शब्द है भगत कबीर जी का राजा राम ककड़िया बड़े पकाए कि बूटन हारे खाए गुरबाणी बूटन का विषय है ककड़ी मैं तो कदे खाधी नहीं पर सुनिया बहुत पड़ी होंगी है जे किसी ने खाधी हो दस सकता है गुरबाणी का ज्ञान मन में ककड़ी वर्गा लगता है पर जे कोई खा लवे बुझ लवे तो फिर सिंघासन से बहता जाके तो राजा राम जो है गुरबाणी जो आप कहने मन में शुरू में एक ककड़ी का ज्ञान लगेगी पर जो प्रोफेसर साहिब सिंह जी ने अर्थ किए हैं उन्होंने लिखा मेरे सोहने राम अक्खां दी खंबड़ियां हुण पक्के हुए अंब बन गए हैं ये मैंने नहीं पता लग्या कि किस तरह उन्होंने ककड़िया बड़े अंब आ गया पर फरीदकोट वाले टीके ने यह गल लिखी है तुसीं भाषा समझ लो मैं एग्जाम्पल तां लिया जो विकार कमाल अके किया कुकड़िया को सम दुख रूप है सन सो गुरु कृपा से राजा राम के उपदेश लेने से आंबो सम सुख रूप हो जाते भय है असी यह टीके नूं नहीं फड़िया क्योंकि इहदी जिहड़ी भाषा है वह पंजाबी नालों काफी दूर है मैनू ऐ तां नहीं कहना चाहीदा भी हासे की गल मैं कर देवां यह इस तरह लगता भी जिवें आपां किसी बिहारी मजदूर नूं कहीए भी तूं पंजाबी बोल या आपां किसी हिंदी वाले नूं कहीए पंजाबी वाले नूं भी तूं भाई ये गल कर ला वो इस तरह की वर्ता ला का एग्जाम्पल लगता ठीक है जी इतों ए लगता कि साहिब सिंह ने यह इतों इन्हों का पहला टीका पढ़िया उतों इन्होंने यह गल की है यह भी सुधार मंगता है राजा राम जो है पूर्ण ब्रह्म है कबीर सेवा को दो ही भले एक संत राम राम जो दाता मुक्ति को राम बहुत बड़ी चीज है साढ़े वास्ते मुक्ति को दाता तो राम है जदों तक राम नाल नहीं दा भरा मिलता राम की अंश मुक्ति नहीं होंदी संत कौन है संत वो है जिन्हें राम बारे दसना जिहड़ा एक होया वर्ड है कबीर सेवा को दोए भले एक संत एक राम मात्रा विच फर्क पाता शब्द विच एक है जिहड़ा एक हुण होया है एक हैगा जिहड़ा सौ गिणा च इक राम है जिहड़ा हुणे एक होया वह तुहानूं दस सकदा मैं किवें एक होया सेवा करो सेवा की है गुरु की सेवा शब्द विचार शब्द विचार नाल मन की क्रोधता होमे मकाओ यह गुरु की सेवा है यह इन्होंने अर्थ किए हैं हम आप एक बड़े इंपोर्टेंट एस्पेक्ट वाल जा रहे हैं राम नाम उरमै कहो जाके सम नहीं कोई गुरबाणी लास्ट श्लोक है नौवें पातशाह का कि राम नाम तो वड्डी चीज गुरमत च कोई नहीं है क्योंकि गुरमत का पहला स्टैप राम नाम तो शुरू होंगे जाना कि राम नाम ने और मैं गहो बिच वासा करना मन मैं राम ने मन के बिच जाके बसना ठीक है जी अपना टाइम भी हो रहा हूं एक बड़ा इंपॉर्टेंट शब्द है पांचाली को रास सभा में राम नाम सुधाई ताको जो खरियो करना में अपनी पैज बढ़ाई सब नूं पता सी कि प्रोफेसर साहिब सिंह तो यह अर्थ ठीक नहीं हुए उस तो बाद जब मिशनरी कॉलेज वाले ने अर्थ किए उन्होंने यह गल बुझ ली कि राम नाम राम नहीं सीगा कृष्ण कृष्ण कहनी सी द्रौपदी इहदा मतलब इस गल च कोई भेद है गल यह सी राजसभा हिरदा है जदों पांचाली मत हिरदे विच आ जाती है ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਇਹਨੂੰ ਸੁਧਾਉਂਦੀ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹ ਤ੍ਰਿਕੁਟੀ 'ਚ ਫਸੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮੱਤ ਇਹਨੂੰ ਸਾਰਾ ਸੰਸਾਰ ਸਹੀ ਦੇਖਦਾ ਜਿੱਦਣ ਮੱਤ ਇੱਥੇ ਆ ਗਈ ਫਿਰ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕੂੜ ਰਾਜਾ ਕੂੜ ਪਰਜਾ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਗੱਲ ਇਹ ਗੁਰਮੁਖ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਮੱਤ ਇੱਥੋਂ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਮੂਲ ਦੁਆਰੇ ਬੰਨ੍ਹਿਆ ਬੰਦ ਇੱਥੇ ਬੰਨ੍ਹ ਲਿਆ ਮਨ ਨੂੰ ਥੱਲੇ ਹੀ ਜਾਏਗਾ ਉੱਪਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਊ ਤੈਨੂੰ ਜੇ ਉੱਪਰ ਗਿਆ
ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਸੰਸਾਰ ਸੱਚਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਕੂੜ ਰਾਜਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ, ਕੂੜ ਰਾਜਾ ਤਾਂ ਹੀ ਚੱਲੇਗਾ। ਸੋ ਰਾਮ ਨਾਮ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ, ਫਿਰ ਗਿਆਨ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਗਈ। ਜਦੋਂ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨ ਦੀ ਸੁਧ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਸਾਰਾ ਦੁੱਖ ਹਰਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਇੱਜ਼ਤ ਰੱਖ ਲਈ, ਪਤ ਰੱਖ ਲਈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਜਦਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਦੁਰਯੋਧਨ ਕੀ ਰਾਜ ਦਰਬਾਰ ਮੇਂ, ਇਹ ਵੀ ਜੋ ਅਰਥ ਹੈ ਇਹਦੀ ਮੋਡੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਪਰ ਰਾਮ ਨਾਮ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੋ ਸਕੀ, ਉਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਮੋਡੀਫਾਈ ਕਰਨੀ ਪਏਗੀ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ। ਇੱਕ ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਸਾਧੂ ਰਚਨਾ ਰਾਮ ਬਣਾਈ, ਸਾਨੂੰ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਨਹੀਂ। ਰਾਮ ਜਿਹੜੀ ਜੋਤ ਹੈ ਇਹ ਆਪਣਾ ਸਰੀਰ ਬਣਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਚ ਦੋ ਹਿੱਸੇ ਹੈ, ਇੱਕ ਬਿਨਸਾ ਇੱਕ ਅਸਤਰ ਮੰਨ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਤਾਂ ਰਾਮ ਹੈ ਇਹਨੇ ਦਾ ਅਸਤਰ ਰਹਿਣਾ, ਜਿਹੜਾ ਬਾਲ ਦਾ ਸਰੀਰ ਹੈ ਬਣਾਇਆ ਉਹ ਕੀ ਹੋਊਗਾ, ਇਹਨੇ ਬਿਨਸਾ, ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਅਸਤਰ ਹੈ ਉਹ ਰਾਮ ਹੀ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਨੀ ਕਿਤੇ ਵੀ ਜਾਣਾ, ਉਹ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰਹੇਗਾ। ਫਿਰ ਗੱਲ ਦੋ ਦੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਲਓ ਜੀ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਆਫ ਨਾਮ ਇਹ ਗੁਰਬਾਣੀ ਚੋਂ ਆਪਾਂ ਲੱਭੀਏ। ਬਹੁਤ ਇੱਕ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਗੱਲ ਹੈ, ਇਹ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨ ਦੀ ਹੱਦ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮੈਟਿਕ ਔਰ ਨਾਨ ਸਮੈਟਿਕ ਦੋਹੇ ਰਿਲੀਜਨ ਕਵਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਇਸ ਪੰਕਤੀ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਕੁਦਰਤੀ ਆਦਮ ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਅਰਥ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਹਟਿਆ ਸੀਕੇ ਚੋਂ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਮੈਟਿਕ ਨਾਨ ਸਮੈਟਿਕ ਇੱਥੇ ਇਸ ਪੰਕਤੀ ਚ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਸ਼ਬਦ ਜਾ ਕੇ। ਜਦ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੋਹਾਂ ਨੂੰ ਜੋੜ ਲੈਂਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਪ੍ਰਚਾਰ ਅਸੀਂ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜਾ ਕੇ, ਐਸੀ ਇਸਤਰੀ ਇੱਕ ਰਾਮ ਉਪਾਈ, ਰਾਮ ਚੇਤਨ ਹੈ, ਰਾਮ ਨੇ ਇਸਤਰੀ ਵੀ ਚੇਤਨ ਉਪਾਈ ਹੈ। ਕੌਣ ਹੈ ਇਸਤਰੀ ਦਾ ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ, ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਹਊਆ ਲਿਖਿਆ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਲਕੁਲ ਕਲੀਅਰ ਕੀਤਾ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਦਾ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਿਆਖਿਆ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਹਊਆ ਕੀ ਹੈ, ਰਾਮ ਵਾਸਤੇ ਹਊਆ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਗੁਣ ਘੱਟ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰੇਗੀ ਮਾਇਆ ਦੀ ਕਰੇਗੀ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਹਿੰਦੂ ਰਮਾਇਣ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇਸਤਰੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਬੁੱਧੀ ਹੈ ਉਹ, ਸੀਤਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਰਾਮ ਨੂੰ, ਸੋਨੇ ਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਫੜ ਕੇ ਲਿਆਓ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਸਿਮੈਟਿਕ ਚ, ਇਹਨੇ ਤਾਂ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਣਕ ਦਾ ਬੂਟਾ, ਕਣਕ ਦਾ ਦਰਖਤ ਲਿਖਿਆ, ਪਤਾ ਨੀ ਕਿਵੇਂ ਲਿਖਦਾ, ਕਣਕ ਦਾ ਦਰਖਤ ਮੰਨਦੇ ਇਸਲਾਮ ਵਾਲੇ, ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨਿਟੀ ਮੰਨਦੀ ਹੈ ਐਡਮ ਦੇ ਐਪਲ ਖਾਧਾ ਸੀ, ਇਹਦੇ ਚ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹ ਇਸਤਰੀ ਨਿਰਾਕਾਰੀ ਹੈ, ਰਾਮ ਚੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਹੈ, ਕੀ ਕੀਤਾ ਉਹਨੇ, ਉਹਨੂੰ ਸਭ ਜਗ ਖਾਇਆ, ਸਾਰੇ ਜਗ ਨੂੰ ਖਾ ਗਈ, ਕੀ ਸੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਸਾਰੇ ਜਗ ਨੂੰ ਖਾ ਗਈ, ਕੀ ਨਾਂ ਲਵਾਂਗੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਇਸਤਰੀ ਦਾ, ਕੋਈ ਇਸਤਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਬੀਬੀਆਂ ਤੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਇੱਥੇ, ਹਰੇਕ ਅੰਦਰ ਇਹ ਇਸਤਰੀ ਬੈਠੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਕੋਈ ਗੁਰਮੁਖ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਤਾਂ ਹੈ, ਉਹਨ ਸਭ ਜਗ ਖਾਇਆ, ਗਿਆਨ ਖਾ ਗਈ ਸਭ ਜਗ ਦਾ, ਦੁਰਮਤ ਹੈ, ਦੁਰਮਤ ਨੇ ਸਾਰੇ ਜਗ ਦਾ ਗਿਆਨ ਖਾ ਕੇ ਭਾਈਆਂ ਨਾਲ ਭਾਈ ਲੜਾ ਤੇ, ਮੁਲਖਾਂ ਨਾਲ ਮੁਲਖ ਲੜਾ ਤੇ, ਕਿਸੇ ਪਰ ਭਰੋਸਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਕੀ ਹੈ ਦੁਰਮਤ ਹੈ। ਪਰ ਬਚਿਆ ਕੌਣ ਹੈ, ਹਮ ਗੁਰ ਰਾਖੇ, ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਰ ਦੀ ਉੱਪਰ ਸ਼ੋਲ ਓੜ ਲਈ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕੀ, ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਗੁਰ ਸ਼ੀਲਡ ਸੀ, ਗੁਰ ਤੋਂ ਟੁੱਟੀ ਸੀ, ਜੇ ਗੁਰ ਵਿੱਚ ਦੁਬਾਰਾ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਇਹ ਪੰਜਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ। ਇਹਦੀ ਐਕਸਪਲੇਨੇਸ਼ਨ ਪਹਿਲਾਂ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਲਓ ਵੀ ਕੀ ਹੈ ਉਹ ਉਪਾਈ, ਦਾ ਮਤਲਬ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਨਿਰਾਕਾਰੀ ਰਾਮ ਚੋਂ ਨਿਰਾਕਾਰੀ ਇਸਤਰੀ ਪੈਦਾ ਹੋਏਗੀ, ਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਹੋ ਸਕਦੀ, ਮਾਇਆ ਇੱਥੇ ਸੀ ਜਦ ਰਾਮ ਆਇਆ ਸੀ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਰਥ ਕੀਤੇ ਹਨ ਸਾਹਿਬ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ। ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਆਈਏ, ਹੁਣ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਇਸਤਰੀ ਕੌਣ ਹੈ, ਵਾਈਫ ਆਫ ਰਾਮ ਦੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕੌਣ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪਹਿਲੀ ਕਰੂਪ ਕੁਜਾਤ ਕੁਲੱਖਣੀ ਸੋਹਰੇ ਪਈਏ ਬੁਰੀ, ਇਹ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਿਸੇ ਇਸਤਰੀ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਨਿਰਾਕਾਰੀ ਬੁੱਧੀ ਵੱਲ ਹੈ। ਜਿਹੜੀ ਲੈ ਕੇ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਸੀ ਉਹ ਕੀ ਸੀ, ਕਰੂਪ ਸੀ ਕੁਜਾਤ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਭੈੜੇ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਐਕਸਪਲੇਨੇਸ਼ਨ ਕਰਨ ਲੱਗੀ। ਸਹੁਰਾ ਕੀ ਹੈ, ਪੇਕਾ ਕੀ ਹੈ, ਆ ਸਹੁਰਾ ਕਿ ਪੇਕਾ ਹੈ ਜੀ, ਪਰਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਇਹ ਪੇਕਾ, ਸਹੁਰੇ ਤਾਂ ਜਾਣਾ ਸਭ ਨੇ ਸਹੁਰੇ, ਇਹ ਸਹੁਰਾ ਪੇਕਾ ਵੀ ਨਿਰਾਕਾਰੀ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਇਹ ਕਹਾਣੀ ਵਰਤ ਰਹੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਜਦੋਂ ਗਿਆਨ ਮਿਲ ਗਿਆ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ, ਇਹਦੀ ਸ਼ੇਪ ਕੀ ਬਣ ਗਈ ਹੁਣ, ਅਬ ਕੀ ਸਰੂਪ ਸੁਜਾਨ
सुलखनी सहजे उधर पुणी ने सीता सीता कह देना कहले कपड़ा दूए थों तो छिजके पाट जू जे सीन आए नु सीना आउंदा होवे सीउण तो कपड़ा नहीं पाटदा कदे वी ए ओ सीउण पाई है सीता ने आ गुण लैके मन और चित नु जेड़े टुटे होए सी करता इक हुण हो गया है ओंकार स्वरूप हुण किथे जाएगा सिंघासन ते बैठ जाएगा जाके इहदी नीर खुल गई है मत हुण देखो मत चेतन है ठीक है जी जबकि जरूर साहिब सिंह जी अर्थ कर यह मत ही है मत भी रतन जवाहर मान इवें ही दसना चाहना आप जी ने भी सुलखनी जी मत है हुणी दे विच मत रतन जवाहर मान पैदा हो गए पर इन्हें कीता की है जे एक गुरकी जिनी मेरी खोज है इतने यही अमित सिंह है जे एक गुरकी सिख्या सुनी यही आ छोटा इतने मिस होया हुआ सिख सुनी नहीं है सिख्या सुनी जेड़ा गुर एक होने का ज्ञान देता जो उसकी सिक्ख्या सुन ली फिर मत विच रतन जवाहर मन पैदा हो गया सुलखनी होगी मत चेतन है आ थले वाला शब्द थोड़ा विचार के देखियो पंक्ति रहरा साहब रोज पढ़ते हैं सब सुरती मन सुरत कमाई सब की मत मिल कीमत पाई क्योंकि सब अखर जेदा सियाली नाल लिखा हुंदा तां असीं कीमत कट्ठा पढ़ सकते सी सब अखर मुक्ता लिखिया की पढ़ांगे सब की मत कीमत चेतन चीज पाउंदी है मेरा कंप्यूटर $500 का है चेतन कहिंदा कंप्यूटर तां नहीं कहना मैं $500 का हाँ तां मत कीमत पाउंदी है मत चेतन है मैं तां ही लिखिया मत अब की जो स्वरूप सुझान है वह भी चेतन है अपन टाइम ज्यादा जा रहे मैं कहना फिरी आ चीज कर दी कम इतने भी एक इंडिकेशन आप चौथे पातशाह दे रहे हैं जग दुआबर आया भरमी भरमाया हरी चो कौन कौन पैदा हो गए गोपी कान उपाय जीओ आ गोपी हुई है जिड़ी आप कहने हैं करूप कुजात कुलखनी सी इनू दोबारा की करना ज्ञान दे के मत विच रतन इतना प्रौढ़ा वाल है मत विच आप है भी ये कोई सॉलिड चीज आज रतन जवाहर मानक का पत्थर है पर सिर्फ समझाने का तरीका है कि ऐसिया कीमती चीजा आ जाएगी वह की है ज्ञान है राम नाम देवा मह और पूरा ज्ञान हो गया हूं 100 वर्ड का बल्ब है हूं भरम है ही नहीं पहला की होया सी जग द्वापर आया सब तो वड्डा साडा जिहड़ा रोग है जी नूं ओह भरम दा भरम तो काम करो लो मोहंकार पैदा होए हैं सबो सुत भरम होमे किथों उपजे पुछे सानू गुरु साहब ने किथों उपजी सी होमे भरम चो उपजी सी आ देख लो पढ़ लो इत्थे सबो सुत भरम ने भरमाया सी क्योंकि 100 वाट दा बल्ब 50-50 हो गया फिर तां पढ़े नहीं होया की ज्ञान सी ओह हो जाए 100 दा दुबारा सप जी सी रस्सी सप दिखदी सी चलो 100 वाट का हो गया की होया भरम चो निकल गया फूटो आंडा कदों मने पिया सारी गल ज्ञान से खड़ी है असी अंदर ज्ञान लेना है तीन चीजा साडे अंदर हन मन चित बुद्धि तिथे घड़ी है सुरत मत मन इन्हां नूं घड़न की लोड़ सी ते फिर कबीर जी की कहने तृतीया तीने कर लिया सम कर लिया वै बड़े मन चित बुद्धि सम हो गए हैं मन नहीं तो इत्थे खड़ा सी मन ना डिगे तन काए को डराए क्यों नहीं डिगदा हुण इत्थे चढ़ गया हुण नाल नाल खड़ा है एक का निर्भो बात सुनी हुण निर्भो होया पहला क्यों निर्भो सी क्योंकि यह तो टुटिया होया सी निर्भो था यह सी इत्थों मुड़ लेना सी निर्भो था यह निर्भो की करता यह डंडा चक्के फिरता ठीक है जी दास हुण इत्थे आपनूं समाप्ति करेगा एले विच जो भी गल्लां आईयां हन गोपी कान है निराकारी बुद्धि है जे आपां पाक प्रोफेसर साहिब जी ने अर्थ पढ़ीए वो कहने जो जो इस्त्री मत परमात्मा ने पैदा कीता ए नहीं है मैदा ठीक है पैदा कीता है इस्त्री मत किथे पैदा कीता जीव दे अंदर कीता पैदा निराकारी है मत और इस्त्री जो इहनूं असीं भंगता कहने भंग कहने इहनूं असीं भंग होना किसी ने नहीं भंग किया स्वयं भंग होया
ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਲਾਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਵੀ ਤੂੰ ਭੰਗ ਹੋ ਜਾ, ਆਪ ਹੋਇਆ ਸੀ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ, ਪਾਣੀ ਪਹਾੜਾ ਮਾਰਿਆ ਗਫਲ ਆਪਣਾ। ਹੁਣ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਆਪਣਾ ਸੀ ਆਪਣਾ ਆਪ ਇਹ ਸਵਾਲ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਪਰ ਵੀ ਹੱਥ ਰੱਖ ਦੇਣ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੇਰਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿੱਥੋਂ ਮੈਂ ਆਇਆ ਉੱਥੇ ਸਾਰੇ ਨਾਨਕੇ ਸੀ, ਉੱਥੋਂ ਮੈਂ ਕੀ ਆ ਗਿਆ ਇੱਥੇ? ਹੁਣ ਜੇ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਇਆ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨਾ? ਮਿਲਿਆ ਮਿਲਿਆ, ਨਾ ਮਿਲਿਆ ਮਿਲਿਆ। ਦੂਸਰੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਦ ਮੈਂ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਹੀ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਸੀ, ਨਾਨਕ ਤਾਂ ਮਿਲੇ ਹੋਏ ਸੀ, ਪਰ ਜੋ ਨਾਨਕ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਪਿਆ। ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਡੇ ਤੇ ਵੀ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤਾਂ 35 ਨਾਨਕ ਬੈਠੇ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਈਏ, ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਬਹੁਤ ਹੈ ਭਗਤ ਬਸੰਤ ਰਾਗ ਚ ਸੁਣ ਲਿਓ, ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਮੈਂ ਫੇਵਰੇਟ ਸ਼ਬਦ ਆਪਣਾ ਸਮਝਦਾ, ਭਗਤ ਰਾਮਾਨੰਦ ਜੀ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ, ਸਤਿਗੁਰ ਮੈਂ ਪਲਾਰੀ ਜਿਨ ਸਕਲ ਵਿਕਲ ਭ੍ਰਮ ਮੋਰ ਕੌਣ ਸੀ? ਮਨ ਸੀ। ਬਸ ਸਤਿਗੁਰ ਦੇ ਬਲਹਾਰੀ ਜਾਓ, ਸਤਿਗੁਰ ਨਾਲ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ ਸਾਡਾ, ਜਿੱਦਣ ਸਤਿਗੁਰ ਪੂਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸਤਿਗੁਰ ਕੇ ਜਨਮੇ, ਸਤਿਗੁਰ ਨੂੰ ਜਨਮ ਮਿਲ ਜਾਣਾ, ਉਦਣ ਆਂਡਾ ਫੁੱਟ ਜਾਣਾ ਹੈ ਕਿ ਕੂੜਾ ਟੁੱਟਾ ਪਾਲ ਪਾਲ। ਟੁੱਟਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਫਟਣ ਦੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਛਿੱਜਣ ਦੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਟੁੱਟੇ ਵਾੜ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਂਦਾ? ਸੋਲਿਡ ਚੀਜ਼ ਟੁੱਟਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਤੋੜ ਸਕਦੇ, ਉਹ ਪਿੱਛੋਂ ਚੱਲਦੀ ਹੈ। ਫੁੱਟੋ ਆਂਡਾ ਜਦ ਅੰਦਰੋਂ ਇੱਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਕੱਚਾ ਕੂੜਾ, ਉਹ ਫਿਰ ਆਪ ਚੁੰਝ ਮਾਰ ਕੇ ਤੋੜ ਦਿੰਦਾ ਉਹਨੂੰ, ਪਰ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਚਾਹੀਦਾ। ਕਿਸੇ ਆਂਡੇ ਨੂੰ ਅੰਦਰੋਂ ਤੋੜੋ ਲਾਈਫ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਆਂਡੇ ਨੂੰ ਬਾਹਰੋਂ ਤੋੜੋ ਡੈਥ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਆਂਡਾ ਤੋੜਨਾ ਹੀ ਬਸ, ਕਿਵੇਂ ਤੋੜਨਾ ਇਹ ਆਪਾਂ ਜਿੰਨਾ ਦਾਸ ਨੂੰ ਬੁੱਧੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਆਪ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਗਲਤੀਆਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੋ ਹੈ ਬਖਸ਼ਣਯੋਗ ਹੈ, ਅਤੇ ਜੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਉਪਰਾਲੇ ਚੱਲਦੇ ਰਹਣਗੇ ਰਹਿਣਗੇ, ਦਾਸ ਚਾਹੇਗਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਅਸੀਂ ਜੋ ਹੈ ਗੁਰਮਤ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਗੁਰਮਤ ਚੋਂ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ। ਭਾਈ ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ, ਭਾਈ ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਕਿ ਦਾਸ ਨੇ ਕਾਫੀ ਕੁਛ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਿੱਖਿਆ, ਅਤੇ ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਂਝ ਹੈ। ਦਾਸ ਇੱਥੇ ਸਮਾਪਤੀ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।